तभी वायरलेस पर आवाज आई, मैडम, सेक्टर 12 में एक बूढ़ी औरत चोरी करते पकड़ी गई है। आर्या तुरंत मौके पर पहुंची। सामने एक कमजोर दुबली पतली बूढ़ी औरत खड़ी थी, फटी हुई साड़ी, कांपते हाथ और डरी हुई आंखें। आर्या ने सख्त आवाज में पूछा, चोरी क्यों की? बूढ़ी औरत की आंखों से आंसू निकल पड़े। धीरे से बोली, भूख लगी थी, 3 दिन से कुछ नहीं खाया। एक पल के लिए आर्या का दिल पसीजा, लेकिन उसने अपने जज्बात छुपा लिए। थाने ले चलो इन्हें। थाने में पूछताछ शुरू हुई। आर्या सामने बैठी थी और बूढ़ी औरत कुर्सी पर। तभी अचानक आर्या की नजर उस औरत के हाथ पर पड़े एक पुराने काले धागे पर गई। उसका दिल जैसे रुक सा गया। वैसा ही धागा उसकी मां पहनती थी, वही मां जो उसे 15 साल पहले मेले में खो गई थी। आर्या धीरे धीरे उसके पास आई, कांपती आवाज में पूछा, तुम्हारी कोई बेटी थी? बूढ़ी औरत की आंखें भर आईं। हाँ थी, नाम था आर्या। मेले में खो गई, बहुत ढूंढा पर नहीं मिली। ये सुनते ही आर्या के हाथ से फाइल गिर गई, आंखों से आंसू बहने लगे, होंठ कांपे और बरसों बाद उसके मुंह से एक शब्द निकला, मां। बूढ़ी औरत जैसे पत्थर बन गई। उसने कांपते हाथों से आर्या का चेहरा छुआ और अगले ही पल दोनों एक दूसरे से लिपट कर फूट फूट कर रोने लगे। थाने में मौजूद हर पुलिस वाले की आंख नम थी। उस पल वहां कोई इंस्पेक्टर नहीं थी, सिर्फ एक बेटी थी जिसे उसकी मां मिल गई थी। उस रात इंस्पेक्टर आर्या ने किसी आरोपी को नहीं, अपनी मां को घर ले गई।